मीशो से एक ये न्यू ज्योमेट्री बॉक्स, इसका प्राइस 150 का है और देख लेते। सो ये ना आ गया है न्यू ज्योमेट्री बॉक्स, जो कि इसके अंदर ये सामान भरा गया है। वो इसका अपना ये पेंसिल है जो यहाँ पे उस शार्पनर दिया है, और इसको खोलने पर भी वो अपना आप ही खुल जाएगा। और इसको यहाँ पे ट्राई कर देते हैं शार्प करके। ये अच्छे से बहुत काम कर रहे हैं, ये शार्पनर वो पर अच्छे से काम कर रहा है। ये ऐसी शार्पनर है जो कि यहाँ पे छील सकते हो, जो यहाँ पे इसको ऐसे नॉर्मल शार्पनर अवॉइड करो इसको यहाँ पे छील कर ये टूट गई है, और ये इसको दोबारा से ट्राई कर देते। अरे ये तो टूट गई, इसको यहाँ पे वापस रख देते हैं और इसको वापस रख देते हैं। और ये आ गया वो न्यू पेन, जो कि यहाँ पे इसको यहाँ पे खोलते हैं और इसको वापस चले जाता है। और ये लाइट है जो यहाँ पे इसको स्विच करने ऑन हो जाता है। लाइट करने से ये इसको चला लिख सकते हो, और दूसरी वाली भी साइड दिखाते हैं। पहला वाला साइड तो हो गया है, और इसको फ्लिप करते थे। और ये दूसरी साइड में ही वो है जो इरेजर, शार्पनर, ये 2 पेंसिल्स दिया है फ्री में, और ये वाला तो स्केच दिया है। इसके अंदर इसको अंदर कुछ ही नहीं डाल सकते, यहाँ पे इसके अंदर काम कर देते हैं, जो कि यहाँ पे इसके अंदर वो चीज़ें होते हैं। और इसको खोल कर भी यहाँ पे इसको ये खुल जाता है, इसको वापस छिलका निकल भी सकता है। और यहाँ पे इसमें हार्ट दिया है, जो कि यहाँ पे इसके अंदर शेप बना सकते हो। लेकिन अगर अभी ऐसा मंगाना